हेलो फ्रेंड्स, मेरी किचन में आपका फिर से स्वागत है। आप लोगों का मैं दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मेरी बनाई हुई रेसिपी को बहुत हद तक पसंद किया है। मैं हमेशा कोशिश में रहती हूँ कि आप लोगों के साथ नए नए रेसिपी के साथ आपके सामने आऊँ। आज मैं गोभी का पराठा बनाने जा रही हूँ, जो ठंड के मौसम में सभी घरों में बनाया जाता है। तो आज शुरू करते हैं गोभी का पराठा बनाना। गोभी का पराठा बनाने के लिए हम लोग गोभी को काट के धो के साफ कर लेंगे अच्छे से, और धनिया पत्ता, हरा मिर्च, लहसुन और आदि। सबसे पहले हम आदि को, जिंजर को कद्दूकस कर लेंगे। धनिया पत्ता को हम बारीक चॉप कर लेंगे। लहसुन को हम चाकू से बारीक चॉप कर लेंगे, या फिर आप लोग कद्दूकस भी कर सकते हैं। आप अपनी सुविधा के हिसाब से कद्दूकस कर लीजिए या चाकू से काट लीजिए, लेकिन पेस्ट नहीं करना है इसका। अब हम ग्रीन चिली को बारीक चॉप करें, एकदम बारीक करें। अब हम फूलगोभी को कद्दूकस कर लेंगे, बारीक वाला से कद्दूकस करेंगे, तो डंठल भी कस लेंगे हम गोभी कद्दूकस कर लिए हैं। साथ में आदि, धनिया पत्ता, लहसुन और हरा मिर्च सबको चॉप कर लिए। साथ में जीरा, गोटा जीरा, नमक, लाल मिर्ची और सरसों का तेल, ये पूरा सामान हमको स्टफिंग बनाने में लगेगा। अब हम गैस ऑन करते हैं, पूरा कुकिंग हाई फ्लेम में करेंगे। अब इसमें हम सरसों तेल देंगे, इसमें हम जीरा देंगे, अरे जीरा हो गया। अब इसमें हम डालेंगे अदरक, और हम लहसुन डालेंगे, उसके बाद फूलगोभी, चलाएंगे। पूरा कुकिंग हाई फ्लेम में ही करना है हमको। साथ में हम हरा मिर्ची भी डालेंगे, रेड मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पत्ता, एक बॉल धनिया पत्ता है, उसको भी ऐड करेंगे। सबको अच्छे से कुकिंग करेंगे। नमक हम सबसे लास्ट में देंगे। ये मेरा फूलगोभी का स्टफिंग पूरा तैयार होने को है। इसमें अब हम नमक देंगे, नमक अपने स्वाद के हिसाब से दे सकते। बस हो गया। ये फूलगोभी जब पूरा हो जाता है तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब हम इसको निकाल लेंगे, गैस अपना ऑफ कर देंगे और इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो हम पराठा बनाने के लिए आटा गूंदेंगे। उसके लिए हमें काला जीरा, अजवाइन, नमक स्वाद के अनुसार, साथ थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल दे दें। रिफाइंड ऑयल से मेरा पराठा क्रिस्पी होगा।
हमें इसको सबको अच्छे से मिलाना है। ये आटा हम पराठा के लिए अच्छे से गूंद ले रहे हैं। आटा सॉफ्ट ही गूंदेंगे हम, मेरा पराठा क्रिस्पी बने। पराठा बनाने के लिए थोड़ा सा आटा लेंगे, इसमें हम गोभी को स्टफ करेंगे। तावा पूरा गर्म है, अब हम इसमें पराठा देंगे। जब तक हो रहा है हम साथ में दूसरा पराठा के लिए भी ले लेते हैं। इससे भी हम सेक सकते हैं। रिफाइंड ऑयल से पराठा को सेकेंगे, घुमा घुमा कर सेकना है, पकाना है, क्रिस्पी होने तक। निकाल देंगे। इसके बाद हम दूसरा पराठा देंगे। देखिए मेरा पराठा हो गया है। इसे अब हम काट के दिखा रहे हैं। अंदर से देखिए इसका स्टफिंग चारों तरफ से फैला हुआ है बराबर। पूरे में आपका फूलगोभी का स्वाद आएगा। आप इसको चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। मेरा गोभी का पराठा बनके तैयार है। इस पराठे को आप सॉस, चटनी, केचप सभी के साथ खा सकते हैं। इस रेसिपी को आप अपने किचन में ट्राई करके देख सकते हैं। अगर मेरी बनाई हुई रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में फिर नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए बाय।